बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। हाँ जी समा साहब, आज क्या करी रहे हो तुम? ਅੱਜ ਅਸੀਂ ਵੀ ਡਾਲ ਰਹੇ ਹਾਂ ਚਾਰਜਿੰਗ ਜੈਕ। ਕਿਹੜੇ ਮੋਬਾਈਲ ਨਾਲ ਜੈਕ ਹੈ? ਇਹ Samsung A10s ਹੈ। अच्छा A10 है। दसो ना फिर पहले सारे तू क्या कर सो तुम? ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ ਅਸਾਂ ਇਸਨੇ ਪੁਆਇੰਟ ਕੀਤੇ ਨੇ ਸੋਲਡ अच्छा ਇਹ ਨੀਚੇ ਵਾਲੇ, ਤਾਂ ਕਿ ਇਸ ਨਾਲ ਸੋਲਡਰ ਔਰ ਇਸ ਨਾਲ ਸੋਲਡਰ ਆਪਸ ਵਿੱਚ ਨਾ ਇਸ ਪਕੜ ਬਣਾ ਲੈਣ। अच्छा ਠੀਕ ਹੋ ਗਿਆ ਜੀ। ठीक है। ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਅਸਾਂ ਸਿੰਪਲੀ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਚਾਰਜ ਜੈਕ ਰੱਖ ਕੇ ਕਾਵੀਏ ਦੇ ਨਾਲ ਇਸ ਨੂੰ अच्छा काविया ना लाने हो? ਕਾਵੀਏ ਦੇ ਨਾਲ ਲਗਾਵਾਂਗੇ। हीट गन नाल नहीं लगना है? ਨਹੀਂ ਉਹ ਨੀਚੇ ਅਸਲ ਕੁਝ ਜੈਕ ਹੋਣੇ ਨੇ ਜਿਸ ਨਾਲ ਇਹ ਏਰੀਆ ਨਾ ਅੱਛੇ ਵਾਲੇ ਜੈਕ ਹੋਣੇ, ਨਾਰਮਲ ਵੀ ਹੋਣੇ ਨੇ, ਨਾਲੇ ਕੁਝ ਹੀਟ ਗੰਨਾਂ ਹੋਣੀਆਂ ਨੇ ਜਿਹੜਾ ਪ੍ਰੋਪਰ ਹੀਟ ਦੇਣੀਆਂ ਨੇ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ, ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਪਲਾਸਟਿਕ ਇਤਨਾ ਨਹੀਂ ਚੱਲਦਾ। अच्छा ਠੀਕ ਹੈ, ਲੇਕਿਨ ਜਿਹੜੀਆਂ ਹੋਣੀਆਂ ਨਾਰਮਲ ਹੀਟ ਗੰਨਾਂ ਉਹ ਦਸਤੀ ਜਲਾ ਕੇ ਪਰਾਂ ਕਰਨੀਆਂ पर करी होनी है। ਇਸ ਵੇ एहतियातन असा लगाने ही काफ़ी है नाल, सिंपल 1 मिनट भी नहीं लगा, हाँ लाई उड़िया ने लग गया ना जी। हुन बड़ा खाली जल्दी ले आना जी। और क्या ऑन करना है? पर क्या लाना है? जैक फिर बदलाओ असां 2 मिनट में आ जाओ। ये पर उन क्या लाने है उसे? ये जी ये बोर्ड पेस्ट, अच्छा ये किस वास्ते होना? ये टांके नो नरम करनी है। ਜਦੋਂ ਟਾਂਕਾ ਨਰਮ ਹੋਏਗਾ ਉਸ ਟਾਈਮ ਉਹ ਟਾਂਕਾ ਜਿਹੜਾ ਨਾ ਨਰਮ ਹੋ ਕੇ ਪਿਘਲੇਗਾ, ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਆਪਣਾ ਜਿਹੜਾ ਨਾ ਇੱਕ ਬਿਹਤਰੀਨ ਟਾਂਕਾ ਲੱਗੇਗਾ। अच्छा ठीक है जी। तक होना हाँ ये अगर खुश्क टांका होए तो फिर सही काविया वर्क ही नहीं करन लगा। अच्छा ये ये पर पेट्रोल लाने उस? थोड़ी सफाई करने है ना, अच्छा सफाई तो ज़रूरी है ना, निस्फ ईमान है। हाँ ये जरूरी है तक ना। होना लिख गया ना जी, हाँ बिल्कुल है, चमकी गया जिवें सही। कंपनी ने लाया हुए हैं। बिल्कुल मैं हैं जी? की जबरदस्त लाया ऐ नहीं लग रहा जी मशीन नहीं काम होया। मशीनी। अच्छा हूँ इसने कुछ पर फिक्स कर सो सा? हुन असां जनाब स्ट्रिप जी फिक्स कर देंगे। ठीक है। हाँ जी अपनी जगह पर है। ये कोई भाइया इसमें अगे लगा रहा है। अगे लाने रिंस इसना एंटीना भी लाया ने, वो भी लाना पैना नालो। हाँ जी ये स्ट्रिपां तो फिर उतारनियां पैनियां ने ना। सारियां केड़े केड़े लाइयां ने दसो ना। ये वाली स्ट्रिप उस तो बाद है रेटिने वाली वायर, ये भी उतारनी पैनी है। ये जिला जैक लाने सारी चीज़ां लानी पैनियां हैं। हाँ जी फिर हैं जे ना लाओ तो फिर स्ट्रिप नो फ्री करना होंदा ना जी, बिल्कुल फ्री है। बिल्कुल फ्री करके सारे फिर- पॉइंट शॉइंट्स और लैन होने पर ये लाने फिर नेट हैं। हाँ जी ये पर इसमें आएगी फिटिंग पेच लास है। क्यों एक पेच लगा के ना ਅਸੀਂ चेक कर लांगे पहले चार्ज होना है या नहीं होना है? चार्ज करना है या हाँ, दसो वाला करना भी धोखा तो नहीं दे गया। हाँ बिल्कुल है। लगी गया बैटरी नहीं लगी, किधर लगना सी। बैटरी लाओ सुनो है वो गया ही गया ने से आई में चेंज है ना, लेकिन लग गया है। जैक हो ही गया। चेक करो जनाब, चेक करो। चलो वाले आ नहीं होया आया कौन ना। ये तो ऑन हो रहा है ना, ओए आई में चेंज है ना जी। हाँ बिल्कुल आ ही गया जी। है हाँ जी दोस्तों जैक लगी गया। ये होना चेक चाहिए करो। जनाब, इसमें प्रॉपर फिटिंग दे देंगे। आओ फिटिंग करो उसने प्रॉपर दसो वाला। हाँ पेज लगा एक। इसने पेज भी पूरे नहीं सन, पूरे नहीं सेंस बस गुजारे मुताबिक असली होना और है नहीं कोई पेज, नहीं तो नहीं है मिल गया। जी दोस्तों जैक तो ले गया तो क्या सी तो वीडियो की लाइक कर सो, शेयर कर सो, चैनल की सब्सक्राइब कर सो, तो वीडियो दोस्तों नाल भी शेयर कर सो। तो तुसें तावन की ज़रूरत है तो तावन साढ़े नाल करो तो असां नवियां तो नवियां वीडियो तुसेंगी बनाई दस्सां सारियां फोना ने मतलब की उस साड़ियां वीडियो। तो तुसां घर बैठे हो तुसेंगी समझ लगी जैसे जैक किस तरह ला फोन कोई मसला करना है तुसां साढ़े कोल पुच्छी सकने। तो इजाज़त देसो, अल्लाह हाफिज़।